हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ 3 अलग अलग फ्लेवर के पॉपकॉर्न की रेसिपी। चीज़ पॉपकॉर्न, कैरेमल पॉपकॉर्न और सॉल्टेड पॉपकॉर्न। बिल्कुल वही मल्टीप्लेक्स वाला स्वाद और मिनटों में बनकर तैयार। सभी टिप्स और ट्रिक्स के साथ तो शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। आजकल घर में पॉपकॉर्न बनाने के लिए लोग अलग अलग ब्रांड के पैकेट खरीद के लाते हैं, मगर वो बहुत महंगे बैठते हैं क्योंकि उसमें अंदर थोड़े से दाने निकलते हैं। आज जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसमें मैंने सिंपल मकई के दाने लिए हैं। आपको कहीं से ही मार्केट में मिल जाएंगे। ये बहुत ही सस्ते भी बैठते हैं और इसमें आप अपने मनपसंद बटर और ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं सॉल्टेड पॉपकॉर्न बनाने जा रही हूँ। उसके लिए मैंने आधा कप मकई के दाने ले लिए हैं। अब लेते हैं एक कुकर, इसको गर्म होने के लिए रखा है मैंने। इसमें डाल थोड़ा सा ऑयल और खूब सारा सा बटर, क्योंकि हम बटर में बनाएंगे। ऑयल हमने सिर्फ इसलिए लिया जिससे कि बटर जले नहीं। अब यहाँ जरूरी टिप ये है कि आप बटर या ऑयल जो भी ले रहे हैं, आपके मकई के दाने उसमें एक एक दाना कोट होना बहुत जरूरी है। इसलिए क्वांटिटी कम नहीं होनी चाहिए, तभी आपका एक एक दाना फूल कर आएगा। और इसमें पहले हम डालेंगे अपने मकई के दाने, उसके बाद डालेंगे इसमें नमक और हल्दी। तभी एक एक दाने पे अच्छे से हल्दी का कलर कोट होगा, क्योंकि डायरेक्ट आप हल्दी डाल देते तो तुरंत जल जाती, उसका कलर थोड़ा डार्क हो जाता। अब कलर बहुत प्यारा आएगा। अब कुकर को कर देते हैं बंद, और बंद करके ध्यान रखिएगा सीटी इसकी मत लगाइएगा। सीटी इसकी निकाल दीजिए बाहर, और जैसे ही आवाज़ आनी बंद होती है तुरंत आप गैस कर दीजिए बंद और इसको खोलिए। ये देखिए कितने बढ़िया हमारे पॉपकॉर्न बनके तैयार हुए। कुछ ही मिनटों में हमारे पॉपकॉर्न कितने बढ़िया बने, बिल्कुल जैसे मल्टीप्लेक्स में मिलते हैं ना। और देखिए हमारा एक एक दाना कितना बढ़िया फूला है। और अब दूसरे टाइप का बनाते हैं, वो है चीज़ पॉपकॉर्न। उसके लिए मैं पहले चीज़ पाउडर भी घर में बना रही हूँ। आप किसी भी ब्रांड की चीज़ ले लीजिए। अब लेते हैं एक बटर पेपर और इसके ऊपर हम इसको ग्रेट कर लेते हैं। एक्चुअली चीज़ में होता है बहुत सारा मॉइस्चर और हमें इसका बनाना है पाउडर, तो हमें इसको ड्राई करना होगा। उसके लिए ना तो हम माइक्रोवेव का इस्तेमाल करेंगे ना ही धूप का, क्योंकि अगर हमने माइक्रोवेव में रखा तो मेल्ट हो जाएगी। तो आप इसको 1 से 2 दिन के लिए ऐसे ही कमरे में छोड़ दीजिए, अपने आप ड्राई हो जाएगी। जब ये ड्राई होती है तो थोड़ा सा ऑयल छोड़ती है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ मैंने लिया थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर। इसको हम इसमें मिक्स कर देंगे और मिक्स करके इसके बाद हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। और ये देखिए मैंने ये 2 दिन पहले ही तैयार करके रख ली थी चीज़, जिससे कि मैं आपको दिखा सकूं। बिल्कुल ड्राई हो चुकी है। अब हमें इसका पाउडर बनाना है। तो आप चाहे तो सिंपल प्लेन पीस लें, कुछ मसाले डाल लें। तो मैं इसमें कुछ मसाले डाल रही हूँ। थोड़ा सा मैंने ले लिया नमक, थोड़ी सी मिर्ची, साथ में मैंने ले लिया थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ी सी ले ली है चीनी, और साथ में ले लिया है मैंने ओरिगेनो, और लास्ट में थोड़ी सी डाल रही हूँ हल्दी, एक बढ़िया से कलर के लिए। और इनको पीस लेते हैं। आप मसाले अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। देखिए हमारा कितना बढ़िया पाउडर बनके तैयार हो गया चीज़ का। तो अब बनाते हैं चीज़ वाले पॉपकॉर्न। उसके लिए मैंने यहाँ पैन में थोड़ा सा ले लिया है ऑयल और खूब सारा सा लिया है वाइट वाला बटर। इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है पॉपकॉर्न में। एक बार आप ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। और अब इसमें डाल रहे हैं अपने मकई के दाने। अब इनको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। प्रोसेस बिल्कुल वही है जैसे हमने कुकर में बनाया था। इस बार हम बना रहे हैं कढ़ाई में। कढ़ाई में बहुत अच्छे बन जाते हैं। ये देखिए अब मैं आपको दिखाती हूँ कितने बढ़िया इसमें पॉप अप होते हुए दिखाई भी देंगे। और ये देखिए पॉप अप होने शुरू भी हो गए हैं, कितने बढ़िया लग रहे हैं। और ये सिंपल मकई के दाने हैं। देखिए हमने रेडीमेड पैकेट नहीं लिया। बस इस बात का ध्यान रखिएगा, आप बटर या घी जो भी यूज़ कर रहे हैं उसमें अच्छे से एक एक दाना कोट होना बहुत ज़रूरी है। और ये देखिए कितने बढ़िया हमारे बन के तैयार हो गए हैं। एक एक दाना हमारा फूल के बन के तैयार हुआ है। अब इसमें हम डालेंगे अपना चीज़ पाउडर जो हमने बना के तैयार करा था। तो अपने टेस्ट के हिसाब से जितना चाहें उतना डाल सकते हैं। अब मसाले को कर लेते हैं पॉपकॉर्न के साथ मिक्स। अब ऐसे बहुत हल्के होते हैं, गिरने का रिस्क रहता है, तो सबसे अच्छा तरीका है इसका ढक्कन बंद करिए और ऐसे मिक्स कर दीजिए। सारे के सारे एक एक दाने में हमारा मसाला अच्छे से कोट हो गया है। तो लीजिए अब मल्टीप्लेक्स वाले चीज़ पॉपकॉर्न भी आपके लिए बिल्कुल तैयार है घर में बनके। तो अब तीसरे टाइप के पॉपकॉर्न के लिए मैं कैरेमल तैयार कर रही हूँ। मैंने उसके लिए यहाँ ले ली थोड़ी सी चीनी, और चीनी के साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा बटर। आप चाहें तो येलो वाला ले सकते हैं, मगर मैंने व्हाइट बटर ही लिया है क्योंकि इसका फ्लेवर वाकई बहुत अच्छा आता है। मगर बटर काफ़ी सारा सा डालिएगा, कम मत डालिएगा, जब भी मज़ा आता है। अब इसको लगातार चलाते रहना, बिल्कुल भी हमें नहीं छोड़ना है जब तक कि हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाए, हमारा तैयार ना हो जाए। मैंने इस कैरेमल पॉपकॉर्न के लिए पॉपकॉर्न बना के तैयार कर लिए, बिल्कुल उसी मेथड से जैसे मैंने आपको भी बताए दोनों मेथड। बस उसमें कुछ भी डाला नहीं है, सिंपल बटर डाला है और बटर डाल के उसको तैयार कर लिया है। कोई नमक नहीं, कोई मसाला नहीं। अब देखिए हमारा कैरेमल भी बन के तैयार हो गया। कितना बढ़िया हमारा चीनी मेल्ट हो गई है, कलर भी बहुत प्यारा आ रहा है। अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा।
बिल्कुल 1/4 चम्मच डालिएगा। डालते इसको मिक्स कर दीजिए। देखिए कैसे एकदम फूल गया है ना हमारा कैरेमल, एकदम से इसमें थोड़े थोड़े से बबल्स दिखाई दे रहे हैं, फूला फूला हो गया है। इसी स्टेज पे हम इसे फटाफट से अपने डाल देंगे प्लेन अपने पॉपकॉर्न जो हमने तैयार करके रखे। और गैस कर दीजिएगा बंद, कभी गैस ऑन रह जाए। अब इसको फटाफट से हमें कोट करना है, क्योंकि यहाँ थोड़ा स्पीड से करना होता है, नहीं तो हमारा कैरेमल जम जाएगा अगर हमने थोड़ा सा भी धीरे धीरे किया तो। इसको जल्दी जल्दी कोट करिएगा। हमारे एक एक दाने में देखिए कितना बढ़िया कैरेमल कोट हुआ है। आप दोनों हाथों से भी कर सकते हैं। ये देखिए, अब बिल्कुल टच मत करिएगा, जब बिल्कुल ठंडा हो जाए उसके बाद ही इसको छुइएगा, क्योंकि कैरेमल बहुत गर्म होता है। आप हाथ लगाएंगे तो आपका हाथ जल जाएगा। जब ठंडा हो जाएगा फिर इसको अलग अलग खोल लीजिए और इसको यूज कीजिए। तो देखा फ्रेंड्स, आप लोगों ने हमारे मल्टीप्लेक्स जैसे चीजी पॉपकॉर्न, कैरेमल पॉपकॉर्न और सॉल्टेड पॉपकॉर्न घर में फटाफट बन के तैयार है, वो भी सिंपल मकई के दानों के साथ में। आप इन्हें कुकर में भी बना सकते हैं, कढ़ाई में भी बना सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। तो अब आप लोगों को जिस फ्लेवर के पॉपकॉर्न पसंद है उस फ्लेवर के पॉपकॉर्न घर में बनाएं, खाएं और अपने अनुभव मेरे साथ जरूर शेयर करें। धन्यवाद।